निष्णात है। भीतर तो क्या देखोगे, भीतर तो आंख कैसे मोड़ें ये कला ही नहीं आती, और भीतर तो कैसे सुनोगे, इतना शोरगुल है सिर का, मस्तिष्क का, कि वह धीमी धीमी आवाज कहीं न मालूम कहां खो जाएगी। बोलता तो तुम्हारे भीतर भी हरि है, लेकिन पहले तुम्हें बाहर के हरि को सुनना पड़े, थोड़ी पहचान होने लगे, थोड़ा संग साथ होने लगे, थोड़ा रस उभरने लगे, तो जो बाहर तुमने सुना है एक दिन वही भीतर तुम्हें सुनाई पड़ जाएगा। चूंकि गुरु केवल वही कहता है जो तुम्हारे भीतर की अंतरात्मा कहना चाहती, इसलिए गुरु को हरि कहा, और इसलिए हरि को गुरु कहा है। नमो नमो हरि गुरु नमो। दरिया कहते नमन करता हूं, बार बार नमन करता हूं। नमन का अर्थ इतना ही नहीं होता कि किसी के चरणों में सिर झुका देना। नमन का अर्थ होता है किसी के चरणों में अपने को चढ़ा देना। ये सिर झुकाने की बात नहीं, ये अहंकार विसर्जित कर देने की बात है। नमो नमो सब संत। और जिस दिन समझ में आ जाती है बात, उस दिन बड़ी हैरानी होती कि सभी संत यही कहते थे। कितने भेदभाव माने थे, कितने विवाद थे, कितने वितंडा, कितने शास्त्रार्थ। पंडित जूझ रहे, मल्ल युद्ध में लगे। हिंदू मुसलमान से जूझ रहा है, मुसलमान ईसाई से जूझ रहा है, ईसाई जैन से जूझ रहा है, जैन बौद्ध से जूझ रहा है। सब गुत्थम गुत्था एक दूसरे से जूझ रहे हैं, बिना इस सीधी सी बात को जाने कि जो महावीर ने कहा है उसमें और जो मोहम्मद ने कहा है उसमें रत्ती भर भेद नहीं है, भेद हो नहीं सकता। सत्य एक है। उस सत्य को जान लेने वाले को ही हम संत कहते। जो सत्य से एक हो गया उसी को संत कहते। तो जिस दिन तुम्हें समझ में आ जाएगी बात, तो तुम बाहर के गुरु में भगवान को देख सकोगे, भीतर के भगवान में गुरु को देख सकोगे, और सारे संतों में बेशर्त फिर ये भेद ना करोगे कौन अपना कौन पराया। सारे संतों में भी उसी एक अनुगूंज को सुन सकोगे। कितनी ही हो वीणाएं, संगीत एक है, और कितने ही हो दीप, प्रकाश एक है, और कितने ही हो फूल, सौंदर्य एक है। गुलाब में भी वही, और जूही में भी वही, चंपा में भी वही, और चमेली में भी वही। सौंदर्य एक है, अभिव्यक्तियां भिन्न। निश्चित ही कुरान की आयतें अपना ही ढंग रखती, अपनी शैली है उनकी, अपना सौंदर्य है उनका। समझो कि जूही के फूल, और उपनिषद के वचन, उनका सौंदर्य अपना है, अनूठा है। समझो कि चंपा के फूल, और बाइबल के उद्धरण, समझो कि गुलाब के फूल। पर सब फूल हैं, और सब में जो फूला है वह एक है। वही सौंदर्य कहीं सफेद है, और कहीं लाल है, और कहीं सोना हो गया है। नमो नमो हरि गुरु नमो, नमो नमो सब संत। जन दरिया बंधन करे, नमो नमो भगवंत। और दरिया कहते हैं जिस दिन ऐसा दिखाई पड़ा कि बाहर भी वही, भीतर भी वही, और सारे संतों में भी वही, फिर अंततः ये भी दिखाई पड़ा कि जो संत नहीं है उनमें भी वही। पहचान बढ़ती गई, गहरी होती चली गई। जन दरिया बंधन करे। अब तो दरिया कहते हैं कि मैं इसकी चिंता नहीं करता किसको बंधन करना, सिर्फ वंदन करता हूं।
नमो नमो भगवंत। अब यह भी फिक्र नहीं करता कि संत है कोई कि असंत है कोई, अच्छा है कि बुरा है कोई। पहले दिखाई पड़ा था कि फूलों में वही है, अब कांटों में भी वही दिखाई पड़ता है। हीरों में दिखाई पड़ा था, अब कंकड़ पत्थरों में वही दिखाई पड़ता है। अब कौन चिंता करे, अब कौन फिक्र ले। अब तो सिर्फ बंधन करता हूं, सभी दिशाओं में बंधन करता हूं। सभी मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे मेरे। अच्छों की तो बात ही छोड़ दो, बुरों में भी वही है। उसके अतिरिक्त कोई और है ही नहीं। इसलिए अब तो वंदन ही बचा। अब तो झुक झुक पड़ता हूं। अब तो वृक्ष हो तो पत्थर हो तो उसकी छवि हर जगह पहचान आ जाती। दरिया सतगुरु शब्द सो मिट गई खेचातान। बड़ी खेचातानी में रहा हूं कि कौन सही कौन गलत, कौन शुभ कौन अशुभ, किस मंदिर जाऊं, किस मूर्ति की पूजा करूं, किस शास्त्र को पकड़ूं, कौन सी नाव पर सवार हूं, कैसे भवसागर पार होगा। बड़ी खेचातान थी। दरिया सतगुरु शब्द सो, लेकिन एक बार सदगुरु का शब्द सुन लिया कि मिट गई खेचातान, कि सारी खेचातान ही मिट गई, क्योंकि उस गुरु के एक शब्द में ही सारे गुरुओं के शब्द समाये हुए। एक गुरु में सारे गुरु मौजूद हैं, जो हुए, जो हैं, जो होंगे। एक गुरु में सारे गुरु मौजूद हैं। भरम अंधेरा मिट गया, परसा पद निर्वाण। एक शब्द भी कान में पड़ जाए सत्य का, एक रोशनी की किरण प्रविष्ट हो जाए तुम्हारे अंधकारपूर्ण ग्रह में, तुम्हारे हृदय में एक चोट पड़ जाए, तुम्हारा हृदय झंकार उठे एक बार सिर्फ, बस काफी। भरम अंधेरा मिट गया। उसी क्षण मिट जाता है सारा अंधकार, भ्रम का, माया का, मोह का। परसा पद निर्वाण। उसी क्षण उस महत पद का छूना हो जाता, हाथ में आ जाता है, स्पर्श हो जाता निर्वाण का। कल के नीरस शब्दों में करनी है बात आज की, अभिव्यक्ति भावना अपनी भाषा में समाज की। है विवश किंतु कर देता कवि को उसका ही स्वर, माना कहना है कठिन किंतु है मौन कठिनतर।